अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं गुलाम मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल GM सोलर एंड टेक। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक नायाब तोहफ़ा लेकर आए हैं जिससे आपकी बिजली की काफ़ी बचत हो सकती है और आपकी होम अप्लाइंसेस की भी बचत हो सकती है जलने और ख़राब होने से। ये एक छोटा सा पुर्जा, देखने में तो छोटा लेकिन काम बहुत बड़ा है इसको आप टीवी, डीप फ्रीज़र, रेफ्रिजरेटर, LCD कंप्यूटर वगैरह के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका क्या काम है, ये आपकी इन चीज़ों की हिफाजत करेगा झटका लगने से, जलने से, ओवर वोल्टेज की मदद से ख़राब होने से और कम लो वोल्टेज की वजह से ख़राब होने से आपकी चीज़ों की हिफाजत करेगा। ये देखने में तो बहुत छोटा है लेकिन बहुत काम की चीज़ है। ये मैं आपको अभी इसे अनबॉक्सिंग करके आपको मैं दिखा रहा हूँ कि ये क्या चीज़ है। ये देखें जी, ये बहुत खूबसूरत सा छोटा सा ये आइटम है लेकिन इसके काम बहुत बड़े बड़े हैं। आप इसे अपने घर में मौजूद टीवी, LCD, LED कंप्यूटर, रेफ्रिजरेटर, डीप फ्रीज़र वगैरह के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपके बिजली के काफ़ी यूनिट्स की बचत भी होगी और आपकी इन चीज़ों की हिफाजत भी रहेगी। इंशाल्लाह काफ़ी हद तक आपकी इन चीज़ों को जलने और ख़राब होने से बचाएगा। ये इसके ऊपर एक बटन है, अगर आप इसे ऊपर रखेंगे तो ये 10 सेकंड के बाद आपकी आगे जो चीज़ आप चला रहे हैं इसके आगे उसको ऑन करेगा 10 सेकंड के बाद। और अगर इसे नीचे रखेंगे तो फिर 3 मिनट के बाद, यानी कि ये टाइमर है इसका, 3 मिनट के बाद उसको पावर देगा। ये मैंने इसके ऊपर से रबड़ उतार दी, ये इसकी पावर केबल है। इसको मैं अभी आपको पूरा ये चला कर दिखाता हूँ कि ये कैसे वर्क करता है। तो दोस्तों, इस जगह पे आपकी सॉकेट लगेगी। पहले इसको हम सॉकेट में इन कर लेते हैं। ये 220 में इन कर लिया मैंने इसे। ये आगे आउटपुट की को इसमें लगा लिया। इसमें मैंने अभी सिर्फ एक बल्ब लगाया है 12 वाट का, सिर्फ आप दोस्तों को दिखाने के लिए। तो ये अब मैं इसको ऑन करूँगा। ये नीचे रखा हुआ है बटन टाइमर का। ये 3 मिनट के बाद ये आगे सप्लाई फ्राहम करेगा। ये देखें, 180 सेकंड से ये बैक आ रहा है। जब ये 0 पर सेकंड आ जाएंगे तो ये आगे सप्लाई फ्राहम करेगा। लेकिन हम आपको इतना इंतज़ार नहीं करवाते, मैं आपको इसका शॉर्ट फॉर्म यानी कि 10 सेकंड वाला ये करके ये मैंने बटन ऊपर कर दिया। अभी ये 10 सेकंड के बाद आगे सप्लाई फ्राहम कर देगा। ये देखें, 10 से पीछे सेकंड आ रहे हैं। 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और ये देखें जी, जैसे ही ये पूरा हुआ वक्त ये इसने सप्लाई आगे दे दी। इस वक्त मेरे पास जो वापदा आ रहा है ये 200 वोल्ट्स आ रहे हैं। ये देखें जी, ये बहुत अच्छी ये काम की चीज़ है। इसने अपना ठीक काम करना शुरू कर दिया और बहुत अच्छा ये सब्ज़ कलर का डिस्प्ले है इसके अंदर, डिजिटल डिस्प्ले। अब ये दोबारा मैं ऑन कर रहा हूँ। इसमें ये देखें, बहुत खूबसूरत डिस्प्ले भी है। दोस्तों, इसे आप LCD, टीवी, कंप्यूटर, रेफ्रिजरेटर और फ्रीज़र के साथ लगा सकते हैं। हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।